ऑफिस का सेटअप। कर्मचारी कंप्यूटर पर काम कर रहा है। बॉस पास आता है। अरे अहमद, ये रिपोर्ट कल तक कहाँ है? बॉस ने पूछते हुए कहा, सर रिपोर्ट तो तैयार है, बस आपको भेजने की देर हो गई। अहमद ने माफी मांगते हुए जवाब दिया। क्या मतलब? बॉस ने भ्रमित होकर पूछा। मतलब सर, रिपोर्ट ने कहा, अगर बॉस को पसंद आई तो भेज दो, वरना फ्रिज में रख लो। अहमद ने मजाक में कहा। फ्रिज में? बॉस ने हैरानी से पूछा। हाँ सर, फ्रिज में ठंडी ठंडी रिपोर्ट ज्यादा अच्छी लगती है। अहमद ने मुस्कुराते हुए कहा। बॉस और अहमद दोनों